अस्सलाम वालेकुम वीवर्स मैं आज आया हूँ अपने कबूतरों के लिए दाना ख़रीदने। और मैंने सोचा कि आपके लिए एक वीडियो बना लूँ। वीवर्स आप देख सकते हैं यहाँ पर कबूतरों के दाने और कबूतर और तोते वगैरह के घर मर सब कुछ दवाई मंगाई और कबूतरों के लिए भंगड़ी वगैरह भी है। वीवर्स ये रहे दाने, आप चेक कर सकते हैं, मिक्स दाने है। वीवर्स ये रहे कबूतर, जाल बना हुआ है। इस जाल में कबूतर है। वीवर्स आप देख सकते हैं कबूतर। वीवर यहाँ पर चपके भी है, चपके भी आप देख सकते हैं वीवर। हो रहे चपके, पिंजरे भी है वीवर तोते के लिए, और ये मिट्टी वाला गड़ा भी है वीवर। बड़े पिंजरे भी है वीवर, इस तरफ पिंजरे भी बनाए हुए हैं और इस तरफ वीवर दाने माने हैं वगैरह हैं। वीवर आप खुद देख सकते हैं वीडियो में। वीवर आप इनके कबूतर चेक करें। वीवर कबूतर माशाल्लाह। वीवर बाहर भी कबूतर है, मैं आपको दिखाता हूँ वीवर। ये रहे वीवर, आप देख सकते हैं। वीवर थोड़ी सी धूप है, इसी वजह से वीडियो में साफ नज़र नहीं आ रहे हैं। वीवर ये जोड़ी है, जोड़ी वाले कबूतर है वीवर आप देख सकते हैं, जोड़ी शरबती है। वीवर जंगला एक जोड़ी देख सकते हैं आप वीवर। इस तरफ वीवर पिंज है, पिंज। वीवर ये कबूतर भी आप देख सकते हैं। वीवर आप देख सकते हैं माशाल्लाह, एक जोड़ी है। बताइए वीवर। वीवर्स आपने देखे माशाल्लाह, इस दुकान में अच्छे कबूतर थे वीवर, मैंने आपको दिखाए। इधर भी कबूतर है वीवर, आप देख सकते हैं। वीवर अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूलिए। अभी के लिए अल्लाह हाफ़िज़ वीवर, अपना बहुत ख्याल रखिए।